अगर आपके बच्चे बीफ का नाम सुनते ही दूर भागते हैं या मुंह बना लेते हैं, मटन नहीं खाते, बीफ नहीं खाते, तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। आज मैं बच्चों के लिए स्पेशल कीमा मकरोनी की रेसिपी लेकर आई हूँ जो बच्चों को बहुत ही पसंद आएगी। दो तरीके से मैं आपको कीमा मकरोनी बनाने का तरीका सिखाऊंगी। ना ज़्यादा झंझट, ना बोरिंग टेस्ट और ना ज़्यादा मेहनत। सिर्फ चंद आसान चीज़ों से बनाएं मज़ेदार सी मकरोनी। इतनी मज़े की बनेगी कि बच्चे दोबारा पूछेंगे कि कब बनाएंगे। चलिए जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ मैंने 1 लीटर पानी लिया था। इसके अंदर मैंने हाफ़ टेबल स्पून कुकिंग ऑयल ऐड किया है और हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करेंगे। ऑयल ऐड करने का मकसद सिर्फ यही है कि जो मकरोनी है वो आपस में चिपके ना जब हम इसे बॉईल करें। तो यहाँ देखें माशाल्लाह पानी वैसे ही हमारा काफ़ी हद तक गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे मकरोनी। तो मकरोनी यहाँ मैं 2 कप के करीब ऐड कर रही हूँ। आप कम या ज़्यादा भी इस्तेमाल कर सकती हैं। मकरोनी ऐड करने के बाद आपने एक बात का ख़ास ख्याल रखना है, मकरोनी को हम ज़्यादा कुक नहीं करेंगे, सिर्फ 80% ही इसको हम कुक करेंगे। इस बात का आपने ख़ास ख्याल रखना है। तो यहाँ हम इसको कवर लगा के रख देते हैं तकरीबन 10 मिनट के लिए। तो 10 मिनट के बाद हम चेक करते हैं। तो यहाँ देखें माशाल्लाह से मकरोनी हमारी 80% कुक हो गई है। इससे ज़्यादा हम इसको कुक नहीं करेंगे। तो अब हम इसको स्टेन कर लेंगे। स्टेन करने के बाद इसी ही कढ़ाई के अंदर मैं ऐड करूँगी 3 टेबलस्पून यानी हाफ़ कप कुकिंग ऑयल। जैसे ही ऑयल गर्म होगा तो इसके अंदर हम ऐड कर देंगे 1 पाव कीमा। तो ये मेरे पास 1 पाव से ज़रा थोड़ा सा ज़्यादा कीमा था तो मैंने इसे ऐड कर दिया है। तो इसको हम फ्राई करेंगे यानी इसकी भुनाई करेंगे। जैसे ही इसका कलर चेंज होगा तो बाकी जो स्पाइसेस हैं वो हम इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ देखें माशाल्लाह 3 से 4 मिनट हो गए हैं। कीमे की अच्छे से भुनाई भी हो गई है। तो अब इसमें मैं ऐड करूँगी हाफ़ टी स्पून अदरक लहसुन का पाउडर। अगर आपके पास पाउडर नहीं है तो आप अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर सकती हैं, लेकिन याद रहे वो आपने घी के अंदर ऐड करके फिर कीमे को ऐड करना है उसकी भुनाई करके। तो यहाँ हम इसकी मज़ीद 2 से 3 मिनट के लिए भुनाई करेंगे। तो यहाँ मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। तो यहाँ तकरीबन मैंने 1 से 1.5 गिलास पानी का ऐड किया है। पानी को ऐड करने के बाद हम इसको कवर लगा कर रख देंगे। तो यहाँ कीमे को गलने के लिए हम छोड़ देंगे तकरीबन 20 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे। तो यहाँ देखें माशाल्लाह 20 मिनट हो गए हैं। तो अब हम चेक करते हैं। तो यहाँ देखिए माशाल्लाह से काफ़ी हद तक पानी जो है खुश्क हो गया है और कीमा भी काफ़ी हद तक टेंडर हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे मीडियम साइज़ का प्याज स्लाइस में कट करके। प्याज को ऐड करने के बाद इसको भी मज़ीद 2 से 3 मिनट के लिए पकाएंगे ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अगर आप यहाँ और भी सब्ज़ियाँ ऐड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ कम मसालों में और बिल्कुल सिंपल तरीके से मकरोनी बनाने का तरीका बता रही हूँ। तो इसलिए मैं सिर्फ यहाँ प्याज को ही ऐड करूँगी। और यहाँ मैंने हाफ़ टी स्पून सफ़ेद मिर्च का पाउडर ऐड किया है, हाफ़ टी स्पून टिक्का मसाला ऐड किया है, हाफ़ टी स्पून चिली सॉस ऐड की है और हाफ़ टी स्पून यहाँ मैं सोया सॉस ऐड करूँगी। हाफ़ टी स्पून यहाँ मैं सफ़ेद सिरका ऐड करूँगी। इन तमाम चीज़ों को ऐड करने के बाद हम अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ साथ इसकी अच्छे से भुनाई करते जाएंगे। तो यहाँ देखें माशाल्लाह तमाम चीज़ें अच्छे से सेट हो गई हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे जो मकरोनी हमने बॉईल करके रखी हुई थी। तो यहाँ हम इसको कीमे के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके साथ ही अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आ रही है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब किया करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट भी लाजमी किया करें कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी है और आप
हमारी रेसिपी कहाँ कहाँ से वॉच कर रहे हैं। नेक्स्ट बच्चों के लिए कौन सी रेसिपी बनाई जाए तो लाजमी कमेंट में बताइएगा। तो यहाँ माशाल्लाह हमारी मकरोनी अच्छे से बनकर रेडी हो गई है। तो यहाँ आप बच्चों को इस तरीके से भी मकरोनी सर्व कर सकती हैं। बिल्कुल देखें, सिंपल मसालों से बिल्कुल इसी तरीके से बना सकती हैं। और दूसरा तरीका ये है कि आप इसको बाउल के अंदर शिफ्ट करके इसके ऊपर चीज़ ऐड करेंगे, अच्छे से चीज़ लगाएंगे। अगर आपके बच्चे वैसे खाएं तो उनको वैसे सर्व कर दें, अगर चीज़ के साथ खाना चाहें तो चीज़ के साथ ही उसको सर्व कर दें। तो ये भी बिल्कुल सिंपल तरीका है, ये भी आपके साथ में शेयर करती हूँ। अच्छी सी चीज़ लगाने के बाद इसके ऊपर मैं ब्लैक ऑलिव्स लगाऊंगी। ऑलिव्स लगाने के बाद हम इसके ऊपर थोड़ी सी ऑरिगेनो ऐड करेंगे और गार्निश के लिए थोड़ी सी चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। अब इसको माइक्रोवेव में हम बेक कर लेंगे। तो यहाँ देखिए माशाल्लाह सिंपल माइक्रोवेव में मैंने बेक किया है और कितनी ज़बरदस्त हमारी चीज़ी मकरोनी रेसिपी बनकर रेडी हो गई है। ये देखिए माशाल्लाह से, अब चेक करें कितनी मज़ेदार बनकर रेडी हुई है। इस रेसिपी को लाजमी ट्राई कीजिएगा और फीडबैक भी लाजमी दीजिएगा कि आपके बच्चों को किस फ्लेवर में मकरोनी पसंद आई है। और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना फीडबैक लाजमी शेयर किया करें, इससे हमें बहुत खुशी होती है। और इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें और दुआ में याद रखिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। फ़ी अमान अल्लाह।